तो दोस्तों मैं आपको ले चलता हूँ झंडेवालान के जावा के शोरूम, जो कि झंडेवालान में भी है। चलिए देखते हैं ये शोरूम कहाँ पे है झंडेवालान में। ये इधर मैं आ चुका हूँ झंडेवालान के शोरूम पे। जावा का शोरूम जो कि इधर है, ये पेड़ के जो आपको ये पेड़ दिख रहा है इसके नीचे। और ये जो रोड है वो रानी झांसी रोड है। इधर जो मेट्रो स्टेशन है वो झंडेवालान का इधर साइड को है। इधर से आप जब उतरेंगे मेट्रो स्टेशन से, ये सीधा रानी झांसी रोड है। इधर से सीधा सीधा आप आएंगे, सीधा इधर आते हुए आपको इधर सामने पे इस पेड़ के वहाँ पे मेन रोड है। यहाँ पे ये जो रोड, यहाँ पे आपको जावा का शोरूम मिलेगा। ये देखिए ये जावा शोरूम। और मैं यहाँ पे आया हूँ जावा की टेस्ट ड्राइव लेने। जावा 42 और जावा क्लासिक, ये दो बाइक हैं यहाँ पे अवेलेबल हैं। चलिए पहले देखते हैं। तो फ्रेंड, टेस्ट ड्राइव लेने से पहले कुछ बता देता हूँ मैं आपको इस बाइक के बारे में। ये है जावा 42। ये इसका स्पीडोमीटर है, काफ़ी लेटेस्ट मॉडल है, इस बाइक में ही मिलता है। ये इसका फ्रंट, इसकी हेडलाइट काफ़ी बढ़िया शानदार। ये इसका इंजन है जो कि 300 सीसी का इंजन है, जिसकी मैक्सिमम पावर है 27 bhp और मैक्सिमम टॉर्क देता है 28 Nm का, जो कि आता है 6 गियर बॉक्स के साथ। और जिसकी टॉप स्पीड आती है 130 से लेके 135 किलोमीटर प्रति लीटर की। ये इसकी बैकलाइट का इंडिकेटर के साथ। इसकी सीट हाइट है 765 mm। और जो इसका फ्यूल टैंक है वो है 14 लीटर का, जो कि लॉन्ग राइड में काफ़ी हेल्प करेगा। व्हील बेस जो ये 17 इंच के हैं, फ्रंट और रियर। और काफ़ी अच्छा टायर दिया है जो कि आपको लॉन्ग रूट में, ऑफ रोड में काफ़ी हेल्प करेगा अगर आप लद्दाख का ट्रिप करते हैं तो। इंजन में क्रोम काफ़ी अच्छा दिया गया है, लिक्विड कूल इंजन के साथ। और अगर सस्पेंशन की बात करें तो काफ़ी अच्छा फ्रंट सस्पेंशन भी दिया गया है। ओवरऑल ये बाइक दिखने में काफ़ी अच्छी दिख रही है। चलिए इस बाइक का टेस्ट ड्राइव लेते हैं और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ इस बाइक में क्या खूबी हैं और क्या कमियां हैं। चलिए देखते हैं। तो मैंने टेस्ट ड्राइव ले लिए, अब मैं आपको बताता हूँ कि मुझे टेस्ट ड्राइव लेके कैसा लगा। ये वो बाइक है जिसकी मैंने टेस्ट ड्राइव ली है अभी। गैलेक्टिक ग्रीन की ये कलर की ये बाइक है, जिसको मैं लगभग 6-7 किलोमीटर लेके और इसे मैं क्राउड में भी लेके गया। इसके बारे में मैं बता दूं कि इसका जो इंजन है काफ़ी बढ़िया इंजन है, जो कि वाइब्रेशन मुझे पता नहीं चला। टॉप स्पीड में मैंने 100 तक चलाई, इसका मुझे वाइब्रेशन नहीं पता लगा। 100 के बाद हल्का सा पैर और हाथों में थोड़ा सा इसमें वाइब्रेशन की प्रॉब्लम देखी मुझे। और सीट भी काफ़ी थोड़ी बहुत सख्त है। अगर आप लॉन्ग रूट पे जाएंगे, लेह लद्दाख वगैरह कहीं जाएंगे, तो शायद ये सीट प्रॉब्लम दे सकती है। बट जो इसकी सीट हाइट है वो 765 mm की है, तो इसको आपको कटिंग बहुत अच्छी होगी। आप जब बैठेंगे तो एकदम कंफर्ट लेवल आपको इस सीट पे महसूस होगा। गाड़ी की जो फिनिशिंग है वो काफ़ी अच्छी दी गई है। इसका जो कलर है काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है, कलर कॉम्बिनेशन भी अच्छा दिया गया है। और जो इसकी ब्रेकिंग भी मुझे बहुत अच्छी लगी। टॉप स्पीड में अगर आप होते हैं और आपको ब्रेक अच्छे नहीं मिलते हैं तो ये आपके लिए डेंजरस एरिया होता है। तो बट इसमें जो आपको जो ब्रेकिंग है वो काफ़ी अच्छी दी गई है, एकदम से आपको ब्रेक लगते हैं। जिसमें कि इस बाइक में जो है वो कि सिंगल चैनल ABS है, जो कि अब लॉन्च हो चुका है ड्यूल चैनल ABS भी।
अगर आपको ड्यूल चैनल ABS भी चाहिए तो वो आपको अवेलेबल हो जाएगा जून के बाद। बट जो अभी डिलीवरी हो रही है वो है मार्च के बाद होगी, वो कि सिंगल चैनल के साथ आएगी। तो ड्यूल चैनल में ब्रेकिंग और भी अच्छी हो जाएगी, बट मुझे नहीं लगता कि ड्यूल चैनल की भी ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि इस बाइक में ब्रेकिंग काफ़ी अच्छी है। जावा क्लासिक और जावा 42 दोनों के इंजन सेम है, सब कुछ सेम है। और राइडिंग जो मुझे अच्छी लगी है वो इस बाइक की अच्छी लगी है। इसमें जो मॉडल है वो काफ़ी लेटेस्ट मॉडल है, जो कि इसके जो हैंडलिंग भी काफ़ी बढ़िया है। गली में भी एकदम से आप कट से निकाल सकते हैं। ये ट्रैफिक में आपको काफ़ी हेल्प करेगा इसका जो हैंडलिंग है। और इसका जो वेट है वो भी काफ़ी एवरेज है, जैसे कि रॉयल एनफील्ड में 192 kg मिल जाता है, इसमें जो है 170 kg का वेट है, जो कि आपको स्पीड में भी अगर आप होंगे तो आपको वाइब्रेशन का इसमें पता तक नहीं लगेगा। रॉयल एनफील्ड की बराबर की टक्कर की है, बल्कि इसमें जो कमी आ सकती है वो केवल शोरूम जो कि काफ़ी कम है, अभी केवल दिल्ली, जयपुर और बेंगलोर में ही ओपन है। और 15 फरवरी से पहले ये 104 सिटीज़ में लॉन्च करने वाले हैं। जो मुझे प्रॉब्लम इसमें नज़र आई है वो कि सर्विसिंग की है। अभी नई बाइक है तो सर्विसिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि सब ने जो कि जब ये डिलीवरी स्टार्ट करेंगे उसके बाद हमें पता लगेगा कि इसमें एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है। अभी तो ये सही चल रही है, मुझे इसमें अभी तक कोई कमी नज़र नहीं आई। बस 6-7 किलोमीटर चलाई है, शायद इस वजह से पता ना लग पाओ। बट जब ये लॉन्ग रूट पे चलेगी और ऑफ रोड पे चलेगी तभी इस पे कुछ कहा जा सकता है। तो कुल मिला के मुझे ये बाइक बहुत बढ़िया लगी है, चलाने में काफ़ी कंफर्टेबल है, कटिंग में काफ़ी कंफर्टेबल है, स्पीड में काफ़ी कंफर्टेबल है, नो वाइब्रेशन के साथ। इस बाइक का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो 1.55 लाख एक्स शोरूम दिल्ली है, जो कि ऑन रोड आते आते आपको पड़ जाएगी 1.81 लाख।